दोस्तों ये है क्षमा तुलसी। अगर आपको बार बार सर्दी खांसी हो रही है तो क्षमा तुलसी का उपयोग करें, ये आपकी इम्यूनिटी पावर बढ़ाती है। गले में खराश हो या सर्दी तो रामा तुलसी का उपयोग करें, तुरंत राहत देती हूँ। मैं वन तुलसी हूँ। अगर आपको ज्यादा थकान महसूस होती है तो मैं आपके शरीर को एनर्जी दूंगी। बॉडी की नेचुरल सुरक्षा चाहते हैं तो मुझ पे भरोसा करें, मैं आपके शरीर दोनों। ये श्वेत तुलसी है। अगर आपको बेचैनी और मानसिक तनाव है तो इसे अपना मैं आपकी नींद बेहतर करूंगी और मन को शांत करूंगी। दोस्तों जब ये 5 पवित्र तुलसियां एक साथ मिलती हैं तो बनता है सेहत का मजबूत कवच।